अगर आपको ये बात पता लग गई ना तो यकीन मानिए आप इसे रोज़ बनाने वाले हैं, क्योंकि बस ये 2 मिनट में बनता है और इतना टेस्टी बनता है कि आपको मज़ा आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे प्याज लेनी है, मैंने तो लच्छों में काट लिया। एक बार अच्छे पानी से आप इसको धो लीजिए और धोने के बाद में बाहर निकाल लीजिए। अब इसके अंदर बहुत ही कम आपको नमक और नींबू डालना है, क्योंकि हम इसके अंदर मिलाने वाले हैं अचार। यहाँ पर आप अपनी पसंद का अचार का मसाला मिला सकते हैं। मैंने यहाँ पर कैरी के अचार का मसाला मिला दिया। अब चाहे राजमा चावल हो या फिर छोले के साथ, आपका जब लच्छा प्याज खाने का मन करे, अचारी प्याज लाने की ज़रूरत नहीं है, इसको डालिए, डबल मज़ा आ जाएगा अचार का भी और प्याज का भी। पर अभी इसे जल्दी से शेयर कर दीजिए। एंजॉय।